इंडियन आर्मी ने यूएसए से अभी नई राइफ़ल खरीदी है जिसका नाम 7.62 716 राइफ़ल है, जो कि बहुत ही अच्छा हथियार माना जाता है। यह हथियार AK-47 की तुलना में भी अच्छा है, जिसकी फायरिंग एक्यूरेसी और टारगेट हिट प्रोबेबिलिटी बेस्ट मानी गई है। इसमें रिकॉल इंसास राइफ़ल की तुलना में थोड़ा ज़्यादा है। इंसास राइफ़ल भारत का देसी हथियार है जो कि इंडिया में बनाया जाता है और इसका बुलेट 7.62 mm का है और इंसास राइफ़ल का बुलेट